क्या आपको पता है कि छींक रुकने से क्या होगा? ये बात तो हर कोई जानता है कि छींक एक प्राकृतिक चीज है, लेकिन कुछ लोग अपने दोस्तों के बीच छींकने से कतराते हैं। पर ये बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि छींक की स्पीड 150 से 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। ऐसे में अगर आपने छींक को रोका तो उसका प्रेशर बाकी अंगों पर फैल सकता है, जिस कारण से इंसान के कान के पर्दे फट सकते हैं, उसकी आंखों से खून आ सकता है। कुछ केसों में ऐसा भी देखा गया है कि इंसान के दिमाग की नस फट गई हो या उसके गले में छेद हो गया हो। पर यह बहुत ही खतरनाक होता है। यही वजह है कि जब आप किसी से एक्सक्यूज मी कहकर छींकते हो तो वो इंसान आपको गॉड ब्लेस यू कहता है। लेकिन एक रिपोर्ट ये भी कहती है कि लड़कियां धीरे छींकती हैं, लड़के बहुत तेज छींकते हैं। वैसे आपका क्या कहना है, कमेंट में जरूर बताइए और दोस्तों में ये वीडियो शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।